तू सारे जहां से प्यारी मेरे भारत की बेटी। आज हम बनाने वाले हैं केकड़ा का सूप। इसके लिए हम लिए हैं केकड़ा का पैर सब लेके रखी है। इसको अभी हम लोग कूट के लेके आएंगे। केकड़ा को इस तरह हल्का से कूट लेंगे। इसके लिए हम गोल मिर्ची, जीरा और सौंफ को अच्छे से फ्राई करके फिर पीस लेंगे। मैं हमेशा इसी तरह करती हूँ, जो गोल मिर्ची, जीरा, सौंफ को फ्राई करके पीस के रेडी रखती हूँ, ताकि चिकन, केकड़ा, झींगा सब बनाने के लिए हम लोग को रेडी अवेलेबल हो। चलिए अभी फ्राई कर लेंगे। जीरा फ्राई हो गया, आवाज आने लग गया। इस स्टेज में हम निकाल देंगे। पीस के लेके आ गए, देखिए इस तरह से पीस के रखना है। इसको हम लोग डब्बा में रखेंगे तो 1 महीना तक कभी खराब नहीं होगा, आप यूज कर सकते हैं। अभी वही मिक्सी जार में 1 प्याज, 1 टमाटर, थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा करी पत्ता, सबको थोड़ा से हल्का से ग्राइंड करके लेके आ जाएंगे। इतना हल्का से ग्राइंड करने से बस है, एकदम महीन करने का जरूरत नहीं है। अभी पीसा हुआ प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता डालेंगे। थोड़ा छोटे होने के बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसी में थोड़ा गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा हल्दी ऐड करेंगे, पीसा हुआ सौंफ, जीरा, गोल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। इसके साथ केकड़ा ऐड कर देंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल देंगे। इसमें सिर्फ गोल मिर्ची का झाल रहेगा, मिर्ची सब हम लोग ऐड नहीं करें, मिर्ची पाउडर भी ऐड नहीं करें। गोल मिर्ची कफ के लिए बहुत बढ़िया है। अभी इसको पकने देंगे। अभी इसके साथ स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। देखते हैं, अच्छे से उबल गया है, रेडी हो गया। तो इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। सूप रेडी।